द शीतल रसोई शो में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं बिना ऑयल के मायोनीज। तो उसके इंग्रेडिएंट्स है आधा कप मिल्क, 100 ग्राम पनीर, 10 से 15 नंग काजू, नमक, आधा नींबू, आधा चम्मच ओरेगानो, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, 8 से 10 नंग काली मिर्च और एक लहसुन की कली। सबसे पहले लेंगे हम जार, उसके अंदर डालेंगे हम 100 ग्राम पनीर, 10 से 15 नंग काजू, एक लहसुन की कली, 8 से 10 नंग काली मिर्च, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच ओरेगानो, नमक स्वाद अनुसार और आधा लेमन। अभी हम डालेंगे दूध। अभी हम इसको अच्छी तरह से सब पीस लेंगे। अब ये हमारा मायोनीज रेडी हो चुका है। अभी हम निकालेंगे एक बाउल में। अभी हम रखेंगे मायोनीज को आधे घंटे के लिए फ्रिज में। अभी ये हमारा रेडी हो चुका है, फ्रिज में से निकाल लिया है। अभी हम करेंगे उसे सर्व ब्रेड के साथ। अभी हमने ली है ब्रेड और उस पर लगाएंगे हम मायोनीज। अभी हमारा रेडी हो चुका है। कमेंट करके बताना कैसा लगा हमारा फ्लेवर वाला मायोनीज।